हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मेरी रसोई मेरे खाने पर। मैं हूं मधु। अगर बरसात के मौसम में मसाला वाली कड़क चाय मिल जाए तो क्या कहने। आज हम इलायची अदरक लौंग वाली कड़क चाय बनाएंगे। तो फिर चलते हैं रसोई की ओर। चाय बनाने के लिए सस्पेन लें और सस्पेन में 2.5 कप दूध को डालूंगी। मैं 3 कप चाय के लिए 2.5 कप का यूज़ कर रही हूँ। आप अपने अनुसार ही दूध को डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। दूध को अच्छे से खौलने दें, लगभग 2 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर। अब इसमें आधा कप पानी डाल दें। अगर दूध और पानी को अच्छे से उबाला जाए तो चाय के स्वाद में ढाबे वाली फीलिंग आएगी। वैसे तो चाय सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, लेकिन इवनिंग के समय एक बार चाय को लिए जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इलायची को कूटकर डाल दें और फिर इसे 2 मिनट तक अच्छे से उबलने दें ताकि इलायची का स्वाद चाय में भरपूर आ सके। बरसात के समय इस प्रकार से बनाई गई चाय मिल जाए तो क्या कहना, मज़े ही आ जाए। और इसके साथ पकोड़े, ओहो। और इसमें लौंग को कूटकर डाल दें। लौंग जो खांसी को दूर करने के लिए भी उपयोग की जाती है। अब बारी है कद्दूकस किए हुए अदरक को डालने की और सभी को 1 मिनट तक उबाल लें। 1.5 चम्मच चाय पत्ती को डाल दें। मधुमेह या डायबिटीज़ वाले चीनी बिना डाले चाय को अच्छे से उबालकर यूज़ कर सकते हैं। चाय में डाले गए सभी इंग्रेडिएंट्स को चम्मच की सहायता से अच्छे से मिलाएं और 1-2 मिनट तक उबाल लें। चाय में चीनी अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। किसी को ज़्यादा या फिर किसी को कम पीने की आदत हो, वे अपने अनुसार ही डालेंगे। मैं चाय में 3 चम्मच चीनी डालूंगी। इलायची, लौंग, अदरक जो छोटे छोटे रोगों को दूर करने में बहुत ही उपयोगी होते हैं, जैसे जुकाम, सर्दी, खांसी, फीवर इत्यादि में इसे यूज़ की जाती है। मेरे चैनल पर अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि अगले रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ये लीजिए, चाय बहुत ही अच्छे से उबल चुकी है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ कर दें। बारिश के मौसम में चाय को पकोड़े के साथ सर्व करें। आज ही रेसिपी को ट्राई करें और अपने अनुभव को कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद आप सभी का।